मिसेस प्रतिभा प्लीज़ पिकअप द कॉल। प्रतिभा जी आपका कॉल बज रहा है, प्लीज़ अपना कॉल उठाएं। मिसेस प्रतिभा प्लीज़ पिकअप द कॉल। प्रतिभा जी आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कोई आपको कॉल कर रहा है आपसे बात करने के लिए। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो प्लीज़ उसका कॉल उठाएं और बात करें। प्रतिभा जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिसेस प्रतिभा प्लीज़ पिकअप द कॉल।